Hello, good morning students. See, welcome back to our e-learning session. And this is your first lecture of chapter number 9, Ledger Posting in Accounts. Okay, see, in our last session, we complete our last chapter, that is chapter number 8. And I hope you all complete your homework of exercise sum number 3, 4, 5, 6 and 7. 8 and 9 we will discuss in our regular lecture. That's why here I hope you all complete your all the exercise sums as well as example sums. All the notes you completely write down in your fair book. Okay, I hope that now we will discuss about our next chapter, that is ledger posting. See, what is ledger posting? See, this is the in one type, I am already discussing about this chapter or about this topic in the cash book chapter. What is ledger posting? See, whenever the journal entry is given and you have to just make the entry on in the accounts, then it is called ledger posting. So in detail, what is the ledger posting? In theory portion, we will discuss by reading that particular all the topics. Now, first point is introduction. I am reading that. From the earlier chapter, we have learned how to prepare a journal or a subsidiary book from the financial transactions of the business. In this chapter, we shall learn how to prepare ledger accounts from the journal and the subsidiary books, and also how to find out the balance in ledger accounts. See some portions. See in this chapter, how to prepare a ledger accounts, how to prepare a ledger accounts from business transactions as well as from subsidiary books. But from the subsidiary books, or you can say from the columnar subsidiary books, whatever the ledger posting is there, here the government cancelled that portion, and that's why that we will discuss in our regular lecture. Only the government, whatever the syllabus approved by the government, we will discuss in our video lecture, and whatever the syllabus cancelled by the government, we will discuss in our regular school lectures. Okay, so right now, see here, some portion is also cut, but here whatever what we have to see in this chapter, that is the brief is given here. See that ledger from prepare ledger accounts from a journal and the subsidiary books, and also how to find out the balance in the ledger account, that we will see in this chapter. At the time of preparing the accounts in any organization, that is in any business, to prepare different ledger accounts and also to find out the balance in the each accounts is very important, because if you want to find out the position as well as the profit or loss of the business, then you have to prepare these accounts as well as you have to find out all the balances of particular accounts. On the basis of these balances of the accounts, we can show that here we have a profit or loss, or we can say that here which position we have in the market. Okay, so if you want to make, if you want to find out your position into the market, and if you want to know the profit or loss of your particular business, then you have to prepare, not only prepare journal entries or subsidiary book, you have to prepare after that ledger accounts, and from ledger accounts you have to find out the balances, and from the balance, closing balance, you have to find out profit as well as the position of the business. Okay, so this is the process. I already told you 2-3 times about the accounting process. What is the accounting process? If you remember, first is the business transition, second posting or journal, second thing journal entry. Journal entry means we have to record that particular transactions into journal, or we have to record that particular transactions into subsidiary books. Now after subsidiary books, prepare accounts and make this one ledger posting. Prepare accounts and make the posting of journal entry or from the subsidiary books. Then find out the balance. Then find out the balance. After finding out the balance, we have to prepare one trial balance. And on the basis of trial balance, we have to prepare final accounts. And in final accounts, profit and trading account, profit and loss account and balance sheet. In trading and profit and loss account, you can find out the profit or loss of the business, and in the balance sheet you can show your position into the market. From okay, see that this is the process.
Now, meaning of ledger. Accounting is a process of recording financial transactions of the business. The objective of the trader is, to get the useful information relating to business from the recorded entries. For example, details of total purchase during the year. See, if I am purchasing each and every day, then I am recording that into purchase account. See, purchase account debit to cash account, purchase account debit to party account. Okay, that is the entry. Or you can write in the subsidiary books, purchase book, right? Party name is given. So after that, we have to show that is, this is the entry of day by day entry, or you can say monthly entry is there. In each and every sum up to this, in journal entries chapter and as well as in the subsidiary books chapter, the entries is only regarding one day, one month, not more than that. But after, at the end of the period, that is after at the end of the year, 1 year, we have to know about what is the total purchase of the year, what is the total sales of the year, and what is the difference of that particular sales and purchase, and what is the profit of the year, right? So we have to find out all these things. On the basis of that, not only one day, not only one month purchase, sales, etc., all these things, all the income and expenses not recorded only for one day or one month. It is recorded for a whole year. And at the end of the year, what we want the total, right? That is, say, for example, details of the total purchase during the year, details of sales, details of total sales during the year, types and amounts of expenses, types and amount of income, total assets and receivable, total liabilities and payable, profit earned, loss suffered, etc. All these things, not only for 1 month, all these things for whole year we want, right? Now that these types of various information can be known or obtained from a journal or subsidiary books, that we know, okay? In a view of the above information, separate accounts are prepared. Now what? In the journal entry, all the journal entries regarding purchase, sales, purchase return, sales return, furniture purchase, or any special transactions is made. In the journal entry, all these entries are there, right? But if we want to, from all these things, if we want to know only purchase, then what? Then we have to make sure that we have to prepare one purchase account. And whole year purchase entry should be recorded at one place, and that is called purchase account, right? If we want sales of the year, then what? All full year sales is recorded in different place, in the journal book, in subsidiary book, right? But now that particular also will be recorded to at one place, that is at sales account. So all the transactions regarding one account is recorded at one place, and find out the balance, that is called account. Okay, see, in a view of the above information, separate accounts are prepared for the specific information or summary from the accounting entries. The different types of accounts are prepared in a separate book, which is known as ledger book. See, in the starting way, theory is there. I remember one thing, that in a starting, see, this is 1, 2, 3 pages are the theories are there, and students, some students told me about that, whenever sir, you are, whenever you are doing, whenever you are explaining our theories are there, then please say in two languages or explain in two languages. Why? Because theory are somehow difficult to understand in English language, that's why. So I am now explaining you here both the languages, okay? See that, in a view of above information, separate accounts are prepared for the specific information of or summary from accounting entries. हमको यहाँ पे जो हम entry कर रहे हैं, देखो, if I am making an entry of purchase account debit to cash account, second entry cash account debit to sales account, then
Ramesh account, debit to sales account, Parthiv account, debit to bank account, furniture account, debit to Ram Furniture Mart account, say for example this is for 5000, this is for 2000, this is again for 4000, this is 3000, and here 2000. See, these are the entries, okay? And if we want what? Ledger posting, meaning of ledger. Ledger meaning kya hota hai? See, whenever if we want to purchase, see, अगर हमने purchase के accounts बनाए हैं, यहाँ पे purchase का जितने भी, see, यहाँ पे cash के transaction ज्यादा है, वाह, ये cash का transaction है, ये भी cash का transaction है, जितने भी cash के transactions हैं, वो हमको एक जगह पे लिखने हैं, that is called ledger posting. हमको एक accounts बनाना है, कौन सा account बनाएंगे? See, from these purchase account एक बनाएंगे, बाद में कैश अकाउंट बनाएंगे, बाद में सेल्स अकाउंट बनाएंगे, रमेश अकाउंट बनाएंगे, सेल्स रिपीट हो रहा है तो सेल्स दूसरी बार नहीं बनाएंगे, सेल्स की सभी एंट्री जितनी भी है वो एक ही अकाउंट में डालेंगे, कैश की जितनी भी एंट्री है वो एक ही अकाउंट में डालेंगे, पार्थिव अकाउंट बनाएंगे, बैंक अकाउंट बनाएंगे, फर्नीचर और फर्नीचर मार्ट, राम फर्नीचर मार्ट, सभी अकाउंट्स बनाएंगे. मींस व्हाट? व्हेनेवर वी वांट टू पोस्टिंग द अकाउंट्स, दैट मींस जर्नल एंट्री हमारे पास रेडी है, हमने ट्रांजैक्शन किए थे, ट्रांजैक्शन के बाद हमने जर्नल एंट्री बनाई, जर्नल एंट्री बनाने के बाद ये सभी जर्नल एंट्री हमको एक जगह पे मतलब सभी एंट्री, जितनी भी परचेज रिलेटेड जितनी भी एंट्री है पूरे साल में, जितनी भी परचेज रिलेटेड एंट्री है हमको एक जगह पे लिखनी है, कैश रिलेटेड एंट्री जो भी है वो भी हमको एक जगह पे लिखनी है, और सेल्स रिलेटेड जो भी है, मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट्स वी हैव टू प्रिपेयर. परचेज अकाउंट बनाएंगे, उसमें पूरे साल की जितनी भी परचेज की एंट्री है वहां पे लिखेंगे, सेल्स अकाउंट बनाएंगे पूरे साल का जितना भी सेल्स है वहां पे लिखेंगे, डिफरेंट सेपरेट एंट्री हम करते जाएंगे. अभी यहाँ पे तो मिक्सिंग में है, हमको सिर्फ पूरे साल का परचेज चाहिए तो कैसे मिलेगा, ये तो एक दिन का ही है, तो पूरे साल का ऐसे जितनी भी एंट्री में परचेज अकाउंट डेबिट हुआ वो सभी एंट्री हमको एक जगह पे लिखनी है, दैट इज कॉल्ड लेजर पोस्टिंग. ओके, सी हियर अगेन आई एम रीडिंग दैट द लास्ट पैराग्राफ. इन अ व्यू ऑफ अबव इंफॉर्मेशन सेपरेट अकाउंट्स आर प्रिपेयर्ड. यहाँ पे हमको सेपरेट परचेज अकाउंट बनाएंगे या फिर सेल्स अकाउंट बनाएंगे, कोई भी एक अकाउंट बनाएंगे. कैसा होगा वो अकाउंट्स? सी, वो स्पेसिमेन में भी आएगा अकाउंट्स कैसा बनाना है, डेट पर्टिकुलर्स एलएफ अमाउंट, डेट पर्टिकुलर्स एलएफ अमाउंट, यू ऑल नो अबाउट दैट. ओके, वो हमने सब कुछ कैश अकाउंट कैश बुक में और वो सब में हमने देख ही लिया है, फिर से हम देखेंगे. मगर अभी क्या बोल रहे हैं कि भाई जो इन व्यू ऑफ अबव इंफॉर्मेशन सेपरेट अकाउंट्स आर प्रिपेयर्ड फॉर द स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन और समरी फ्रॉम द अकाउंटिंग एंट्रीज, राइट, द डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट्स आर प्रिपेयर्ड इन अ सेपरेट बुक. हमको ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ अकाउंट, परचेज बुक बनाना है, देन कैश परचेज अकाउंट बनाना है, देन कैश अकाउंट बनाना है, देन सेल्स अकाउंट भी बनाना है, देन रमेश अकाउंट बनाना है, सबके अकाउंट्स बनाएंगे. जितने भी अकाउंट्स डेबिट या क्रेडिट हुए या फिर जितने भी अकाउंट्स हमारी बुक्स में ओपन हुए हैं वो सभी के अकाउंट्स हम डिफरेंटली सेपरेटली बनाएंगे, राइट, विच इज नोन एज लेजर बुक. दैट बुक इज कॉल्ड लेजर बुक. जिसमें ये सभी अकाउंट्स होंगे वो लेजर बुक है, जिसमें ये सभी एंट्री होगी वो जर्नल बुक होगी, राइट. और सब्सिडियरी बुक मतलब अगर हम ये कैश के ट्रांजेक्शन यहाँ पे नहीं लिख रहे हैं, सेल्स के और परचेस के जो क्रेडिट बेसिस पर है वो भी ट्रांजेक्शन अगर यहाँ नहीं लिख रहे हैं तो सब्सिडियरी बुक होगी, राइट. सो जर्नल बुक, देन सब्सिडियरी बुक, एंड दिस वन इज द लेजर बुक, जहां पे सभी के अकाउंट्स होंगे सेपरेट. एक पार्टी एक परचेज का एक अलग अकाउंट होगा सेपरेट, और सेल्स का अलग अकाउंट होगा, जिसके भी सभी के अलग अलग अकाउंट होंगे. दैट मींस कॉल्ड, दैट इज दैट बुक इज कॉल्ड लेजर बुक. ओके, नाउ सी दैट
What is an account? Now account किसको बोलेंगे? Account we already discussed in our first chapter. Which one? That is terminology. Terminology में accounts last I think so 43 या 44 term थी. तब हमने देखा था. मगर वो तो भूल गए. वो तो सर 3-4 महीने 6 महीने की बात पहले की बात है. हमको कैसे याद होगा? कल का खाया खाया हुआ वो याद नहीं रहता है. Right? तो अभी कल का खाना याद नहीं है तो आज का ये वो जो 5-6 महीने पहले आपने जो अकाउंट्स पढ़ाया था तभी तो हमने देख भी नहीं रहे थे. उस दिन तो ऐसे ही गया था. अभी थोड़ा बहुत देख रहे हैं. राइट. सो अभी जो आपको पता पढ़ा नहीं पढ़ा दो वो पूरा आज भूल जाओ. राइट. ओके वी विल डू दिस. व्हाट इज एन अकाउंट? An account means summary showing debit and credit effects of a transactions affected during the specified period relating to either individual goods, assets, income or expenses prepared in a specific format according to the rules of the accounting. What is account? See in detail. The definition of account is given here at the time of the terminology, not in detail. The information is given at that time, right? So here the detailed information is given. An account means summary. Summary means agar humne purchase account yahan pe likha hai, after that after 6 entries again purchase account likha hai. Aise saal mein jitne bhi purchase ki entry ki hai to sabhi purchase ki entry ek saath ikatthi karke humko wahan pe ek account mein likhni hai. That is the summary of the all year, full year, right? See, a summary showing debit and credit effects of the transactions. अगर हमने debit किया है तो debit की summary लेनी है, credit किया है तो credit की summary लेनी है, right? Cash account जितने भी credit हुए हैं, cash account जितने भी debit हुए हैं, सभी की credit और debit की summary हमको यहाँ पे cash account में लिखनी है. That's why it is called an account. All the debit and credit entries summary सबकी वो हमको यहाँ पे लिखनी है. That is called account, right? Transactions affected during the specified period, that is 1 year, relating to either individual, कोई भी होना चाहिए, purchase हो या चलेगा, individual, that is personal account, here Ram Furniture Mart is a personal account, individual account, right? Then assets, cash is the assets account, right? Income or expenses, all the income, salary account, here we have to prepare salary account, wages account, right? All these accounts we have to prepare, dividend account, interest account. That is expenses as well as income accounts we have to prepare, and full year all the dividends, incomes, all years interest incomes we have to record at one place. That is called account, right? Prepared in a specific format. We have to prepare these in a specific format. We have to given. See in the next topic, specimen of account. What is the format is there? We have to write down this only into that format. Okay. So prepare in a specific format according to the rules of accounting. What is the rules of accounting? Accounts बहुत अच्छा rules याद आए. देखो आप भी जानते हो अच्छी तरह से ये rule. हम अगर कोई बदमाशी करे तो क्या करेंगे? अगर घर में हम छोटे हैं और स्कूल में भी अगर हम खेल रहे हैं और कोई तो बदमाशी की हमने तो हम अपना नाम देंगे कि मैंने किया है सर मेरे को बता दो, और पापा को मम्मी को ऐसे बताओ कि मैंने किया है? नहीं. किसने किया है? बड़े वाले ने किया है या कोई फ्रेंड ने किया है? किसी का नाम दे देते हैं, राइट? काम हम करते हैं, नाम किसी का होता है, राइट? हम जो भी बदमाशी करते हैं सबका नाम सामने वाले का ही नाम देते हैं. मैंने नहीं किया कुछ, सामने वाले ने किया. यस, यही पॉइंट अकाउंट्स भी सिखाता है. क्या? अगर आप कोई भी एंट्री कर रहे हो तो सिर्फ सामने वाले का नाम लिखना है, उस अकाउंट में उसका नाम नहीं लिखना है. दैट इज द रूल ऑफ अकाउंटिंग. रूल्स ऑफ अकाउंटिंग में पोस्टिंग कैसे करते हैं? पोस्टिंग का एक ही रूल है, परचेज अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट. तो परचेज अकाउंट में परचेज का नाम तो आएगा ही नहीं, सामने वाले का ही नाम लिखना है. टू कैश अकाउंट, सी वी ऑलरेडी दिस पोस्टिंग वी ऑलरेडी सी इन कैश बुक. कैश बुक में मैंने वही करवाया था आपको, पहले यहाँ पे जर्नल एंट्री करवाई थी और उसका पोस्टिंग हम कैश बुक में करते थे, राइट? पोस्टिंग की एंट्री वही होती है, पोस्टिंग का रूल्स वही है. What is the rules of posting? जिस JOP एंट्री है उसमें जो एंट्री डेबिट हो रही है तो उस अकाउंट में अगर लिख रहे हो तो उसका नाम नहीं आएगा, सामने वाले का नाम है. वो सामने वाले का नाम हमको पर्टिकुलर्स की कॉलम में लिखना पड़ेगा, राइट?
सो इट इज इजी फॉर यू बिकॉज ये तो आप डे टू डे हर रोज कर रहे हो, वही है हमारा काम होना चाहिए, मतलब हमारा हमारा काम है मगर नाम सामने वाले का होना चाहिए, मतलब परचेज अकाउंट है तो परचेज अकाउंट का नाम परचेज अकाउंट में कहीं भी नहीं आएगा, सामने वाले जो भी है टू कैश या फिर टू रमेश वॉट एवर द पार्टी नेम इज गिवन और वॉट एवर द कैश और ऑल अदर ट्रांजेक्शन इज गिवन वी हैव टू रिकॉर्ड इट ओनली नथिंग एल्स ओके सी दैट व्हाइल द प्रिपेयरिंग एनी अकाउंट्स डेबिट और क्रेडिट इफेक्ट्स ऑफ द डिफरेंट ट्रांजेक्शन रिलेटेड टू दैट अकाउंट आर गिवन यहां पे दिए होंगे हमको वही लिखना है राइट दस एन अकाउंट इज प्रिपेयर विथ टू साइड वन इज डेबिट साइड एंड द सेकेंड इज क्रेडिट साइड सी इन दिस ट्रांजेक्शन कैश इज क्रेडिटेड इन दिस ट्रांजेक्शन कैश इज डेबिटेड सो वेन कैश अकाउंट प्रिपेयर हियर वी हैव टू रिकॉर्ड दिस ट्रांजेक्शन ऑन द क्रेडिट साइड एंड दिस ट्रांजेक्शन ऑन द डेबिट साइड दोनों साइड हमको लिखना है राइट दोनों साइड हमको लिखना है जो भी एंट्री जिस भी साइड दी हुई है उस साइड हमको लिखना है मतलब सामने वाले का नाम जो साइड है वहां पे सामने वाले का नाम लिखेंगे वही दो रूल है ठीक है सी द स्पेसिमेन ऑफ अकाउंट फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गिविंग यू हियर वन मिनट फॉर दैट प्लीज रीड 1, 2, 3 पॉइंट देन वी विल डिस्कस अबाउट द स्पेसिमेन ऑफ अकाउंट रीड दैट First introduction, then meaning of ledger. We already discussed about that. And then what is an account? Whatever. See, the in detail or in if you want to say, if in my words I am saying the definition of accounts, that is what? हमने पूरे साल में जो भी entry की हुई है, उसमें से कोई एक particular accounts की हमको balance या summary चाहिए. तो वो पूरे साल की जितनी भी सपोज से फॉर एग्जांपल रमेश के साथ हमने जितने भी ट्रांजेक्शन ड्यूरिंग द ईयर किए हुए हैं तो वो पूरे साल के जो भी ट्रांजेक्शन है वो हम एक प्लेस पे लिखेंगे एक प्लेस वन प्लेस दैट इज लेजर बुक एंड लेजर बुक में उसका अकाउंट होगा रमेश नाम का अकाउंट होगा वहां पे हम सभी जो भी अकाउंट उसके साथ जो भी ट्रांजेक्शन किए हुए हैं ड्यूरिंग द ईयर ये है उसके अलावा दूसरा भी होगे जितने भी ट्रांजेक्शन है सभी यहाँ पे एक जगह पे लिखेंगे दैट इज कॉल्ड एन अकाउंट और अकाउंट की दो साइड होती है एक डेबिट साइड और एक क्रेडिट साइड राइट डेबिट साइड जब डेबिट होता है अकाउंट तो हम डेबिट साइड एंट्री करते हैं जब अकाउंट क्रेडिट होता है तो हम क्रेडिट साइड एंट्री करेंगे राइट दैट इज द रूल बट सामने वाले का नाम लिखेंगे रमेश के अकाउंट में रमेश का नाम नहीं आएगा परचेस के अकाउंट में परचेस का नाम नहीं आएगा राइट सेल्स के अकाउंट में सेल्स का नाम नहीं आएगा क्या होगा सामने वाले का नाम लिखना है कंपलसरी दैट इज कॉल्ड पोस्टिंग ओके सी सेपरेट सॉरी स्पेसिमेन ऑफ एन अकाउंट नाउ फ्रॉम द स्पेसिमेन ऑफ एन अकाउंट गिवन हियर वी शैल अंडरस्टैंड द अकाउंट इन डिटेल एंड ऑल्सो सी हाउ टू प्रिपेयर द अकाउंट सी आई एम प्रिपेयरिंग वन अकाउंट हियर Say for example, Naresh account. First one is date. Then particulars. If we are preparing the ledger into the ledger and account. See, journal entry में हम क्या लिखते थे? Date, particulars, LF, debit and credit. Right? So here LF means what? Ledger folio number. Full form of LF is ledger folio number. मगर अभी हम कहां पे लिख रहे हैं ये नरेश का अकाउंट ये परेश का अकाउंट ये रमेश का अकाउंट ये परचेज अकाउंट ये कैश अकाउंट सभी ये हम कहां पे लिख रहे हैं लेजर बुक में ये हमने अभी देखा लास्ट पैराग्राफ में ये सभी जो अकाउंट्स यहां पे लिखेंगे बनाएंगे उस बुक को क्या नाम देंगे हम उस बुक का नाम होगा लेजर बुक राइट सो अभी हम यहां पे जो अकाउंट बना रहे हैं उसमें कौन सा नाम लिखेंगे जर्नल फोलियो नंबर जीएफ यहां पे एलएफ नहीं आएगा क्योंकि एलएफ
वहां पे ऐसे लिख रहे थे, कंक्लूजन दे रहे थे वहां पे, LF की कॉलम बनाने का मतलब क्या होता है कि वहां पे हम कंक्लूजन देख रहे हैं कि भाई ये जो अकाउंट्स परचेज अकाउंट डेबिट हुआ उसमें LF मतलब जो भी लेजर का पेज नंबर है, लेजर फोलियो नंबर, लेजर में हमने 15 नंबर पे के पेज पर परचेज अकाउंट बनाया हुआ है तो वहां पे क्या लिखेंगे, एक्चुअली प्रैक्टिकल लाइफ में लेजर फोलियो नंबर में फोलियो जिसना जो भी नंबर पर लेजर बुक में जो भी पेज नंबर पर परचेज अकाउंट लिखा होगा वो वहां पे पेज नंबर लिखना है। हम पूरे साल अभी हमने जितनी भी एंट्री की है जर्नल एंट्री, हमने LF में कुछ नहीं लिखा है, राइट। हाँ कैश बुक में LF में लिखा था सी, बाकी सभी जगह पर LF हमको हमने ब्लैंक छोड़ा है। क्यों? प्रैक्टिकल लाइफ में उसका यूज है, यस है। क्या है तो कि यहाँ पे जो लेजर अकाउंट बनाएंगे, लेजर अकाउंट में वो किस पेज पर उसका अकाउंट प्रिपेयर किया हुआ है वो पेज नंबर वहां पे लिखना है जर्नल एंट्रीज में। और जर्नल एंट्री यहाँ पे JF नंबर मींस व्हाट, यहाँ पे ये एंट्री जो यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन लिखेंगे वो एंट्री वहां कहां पे की हुई है, मतलब जर्नल बुक में कौन से पेज पर वो बुक एंट्री हुई है उसका कंक्लूजन यहाँ पे हम देंगे, ठीक है। सो पेज नंबर देने के लिए ये कॉलम बनाते हैं मगर हमको ये यूज नहीं है, हमको सिर्फ याद रखना है। सी आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग यू व्हाई वी आर प्रिपेयरिंग LF नंबर एंड JF नंबर, राइट। वो कॉलम हम क्यों बनाते हैं, वो प्रैक्टिकल लाइफ में यूज होता है, हमारे यहाँ पे थियोरिटिकल मतलब जो हमारे यहाँ पे हम जो सम्स कर रहे हैं वहां पे कोई यूज नहीं होगा, सिर्फ हमको बनाना है कॉलम एक बना के रख देना है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। डेट पर्टिकुलर्स JF देन अमाउंट। सो अभी डेबिट साइड खत्म हो गई, सो टू लाइंस आर देयर। डेबिट साइड हो गई अभी, अभी क्रेडिट साइड सेम ऐसे ही होनी चाहिए। डेट एंड पर्टिकुलर्स अगेन JF, देखिए यहां पे कंफर्म याद रखना है आपको, JF लिखना है और अमाउंट, JF मीन्स जर्नल फोलियो नंबर, जर्नल फोलियो नंबर JF, ये होगी क्रेडिट साइड। और यू कैन राइट डाउन इन द शॉर्ट फॉर्म DR और CR, राइट। सो हियर दिस इज अ स्पेसिमेन ऑफ अकाउंट, यहां पे लास्ट में जब अकाउंट खत्म हो जाएगा तब लास्ट में एक लाइन करेंगे, और यहां पे टोटल की भी एक लाइन करनी है, टोटल डबल लाइन में होगा कंपल्सरी। टोटल में हम डबल लाइन करेंगे, सी दिस इज द स्पेसिमेन ऑफ अकाउंट्स, यहां पे डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट, डेट पर्टिकुलर्स JF अमाउंट, दिस साइड इज अ डेबिट साइड, दिस साइड इज अ क्रेडिट साइड, राइट। अकॉर्डिंग टू द डबल एंट्री सिस्टम लेफ्ट हैंड साइड ऑफ ईच अकाउंट इज नोन, left hand side of each account is known as debit side and the right hand side, see here left hand side is debit side and the right hand side is the credit side of the accounts, okay। as given in the above specimen columns are drawn in an account, each column is explained here under, abhi date mein kya likhenge, jis date par transaction hua wo date likhni hai, जिस डेट पर अकाउंट में नरेश के साथ हमने किस डेट पे ट्रांजेक्शन किया था, पहली सितंबर को किया था, 15 दिसंबर को किया था, बाद में 2 फरवरी को किया था, जो भी डेट पर हमने नरेश के साथ ट्रांजेक्शन किए हैं वो डेट लिखनी है, दैट इज द डेट कॉलम। सी दैट द डेट ऑफ द ट्रांजेक्शन विच अफेक्ट्स द अकाउंट इज शोन इन द दिस कॉलम, द सेम डेट इज शोन इन द जर्नल और सब्सिडरी बुक, जो सब्सिडरी और जर्नल बुक में जिस डेट पे हमने ट्रांजेक्शन किया था वही डेट हमको यहाँ पे लिखनी है। वहां पे कैसे मिलते थे अब तक क्या हुआ था,
जर्नल एंट्री में जो जनवरी महीने की जितने भी जर्नल एंट्री हम लिख देते थे, क्योंकि एक महीने की ट्रांजेक्शन नहीं देते थे सम्स में। सब्सिडी बुक में भी मार्च के, अप्रैल के या फिर सितंबर महीने के ट्रांजेक्शन दे रहे थे और वो ट्रांजेक्शन हम वो मंथ में लिख देते थे, राइट। मगर यहाँ पे क्या होगा, लेजर पोस्टिंग में जितने भी साल में जितने भी मंथ है, साल में जितने मंथ में नरेश के साथ जितने भी ट्रांजेक्शन हुए हैं, सभी ट्रांजेक्शन हमको यहाँ पे लिखने हैं। दैट मींस व्हाट, मैंने क्या बोला, अभी तो 2 फरवरी होगी, 5 मार्च होगा, 10 अप्रैल होगी या फिर 15 मई होगा, जितने भी ट्रांजेक्शन नरेश के साथ किए सभी डेट हमको यहाँ पे, अगर डेबिट हुआ है तो डेबिट, अगर क्रेडिट हुआ है तो क्रेडिट साइड इफेक्ट लिखनी होगी। डेट की कॉलम में कौन सी डेट लिखेंगे, जब भी हमने नरेश के साथ जितने भी ट्रांजेक्शन किए वो सब डेट हमको यहाँ पे लिखनी है, राइट। सेकेंड पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स की कॉलम में मैंने बोला, अभी आपको बोला है कि रूल है सामने वाले का नाम, नरेश अकाउंट डेबिट हुआ है तो नरेश अकाउंट में डेबिट साइड सामने वाले का नाम, नरेश अकाउंट क्रेडिट हुआ है तो नरेश अकाउंट में क्रेडिट साइड सामने वाले का नाम। पर्टिकुलर्स की कॉलम में हम सामने जो एंट्री हुई है डेबिट अगर है, दिस अकाउंट इज डेबिटेड, देन क्रेडिटर्स क्रेडिट अमाउंट क्रेडिट साइड नेम, एंड इफ दिस अमाउंट इज क्रेडिटेड देन डेबिट साइड नेम। सी दैट when all we record the all the debit side of their account, the name of the account having corresponding credit effect of the same transactions is written here in this column. अगर हम debit side लिख रहे हैं तो उसकी उसी entry में जो भी credit हुआ है उसका नाम यहाँ पे हम लिखेंगे। That is the main rule of posting. Okay? Again I am reading that. When we record on the debit side of an account, we record on the debit side of account the name of the account having corresponding credit effect. यहाँ पे कौन सी लिखने है, corresponding credit effect जिसकी लिखी हुई है। See, if हमने ये जर्नल एंट्री की हुई है, नरेश अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट, हमने सेल किया है उसका 10,000 को, हमने नरेश को 10,000 का सेल्स किया हुआ है, तो ये एंट्री होगी ऑन द क्रेडिट बेसिस। तो नरेश अकाउंट में क्रेडिट नहीं, डेबिट साइड कॉरेस्पॉन्डिंग क्रेडिट इफेक्ट, दैट मीन सेल्स अकाउंट क्रेडिट है इस एंट्री में, तो यहां पे हमको टू सेल्स अकाउंट ऐसा लिखना है, नथिंग एल्स। सब्सिडी बुक में भी हमने ये समझ लिया है और कैश बुक में भी ये हमने समझ लिया है, फिर भी मैं आपको समझा रहा हूं ये पोस्टिंग ऐसे करेंगे। कॉरेस्पॉन्डिंग जो क्रेडिट हुआ, डेबिट अकाउंट, अकाउंट में डेबिट साइड, नरेश अकाउंट डेबिट, सो नरेश अकाउंट डेबिट साइड सामने वाले का नाम, टू सेल्स अकाउंट, हियर इन अ पर्टिकुलर कॉलम वी हैव टू राइट डाउन द कॉरेस्पॉन्डिंग क्रेडिट इफेक्ट नेम, ओके, इज रिटन हियर इन दिस कॉलम। सिमिलरली व्हाइल रिकॉर्डिंग ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ द अकाउंट द नेम ऑफ द अकाउंट हैविंग कॉरेस्पॉन्डिंग डेबिट इफेक्ट of the same transactions is written here in this column. Okay, now JF, what is journal folio number? In journal and subsidiary book, each page is numbered serially. For the effect of the each entry, effect of entry which is to be recorded in the ledger account, the page number is given to the entry. See, ledger folio में मैंने आपने बताया कि ledger folio की जो भी book है, ledger book और जर्नल बुक है, दो बुक है। जर्नल बुक में हम लेजर फोलियो नंबर लिखेंगे और लेजर बुक में हम जर्नल फोलियो नंबर लिखेंगे, दूसरा कुछ नहीं करना है, वो हमको लिखना है। मगर इन प्रैक्टिकल लाइफ हियर वी डोंट हैव टू राइट डाउन एनीथिंग इन जेएफ एंड एलएफ कॉलम, ओके, सो यू जस्ट हैव टू फ्री फॉर दैट, यू जस्ट हैव टू प्रिपेयर दैट पर्टिकुलर कॉलम ओनली, डोंट राइट और डोंट सी एनीथिंग अबाउट दैट। एंड लास्ट अमाउंट कॉलम इज दैट वी हैव टू राइट डाउन दीज अमाउंट। सी, कंपल्सरी जो अकाउंट हम बना रहे हैं उस अकाउंट में जितने अमाउंट है, नाम सामने वाले का, मगर अमाउंट किसकी लेनी है, डेबिट तो डेबिट साइड, अकाउंट में नरेश अकाउंट में नरेश अकाउंट, डेबिट मींस डेबिट साइड, अमाउंट भी कौन सी लेनी है, नरेश की अमाउंट लेनी है। सी, यहां पे तो सेम है, अगर यहां पे सेम नहीं है, अगर ऐसी एंट्री होगी सी,
ये एंट्री थोड़ी चेंज कर देता हूं मैं। नरेश अकाउंट डेबिट 9900, डिस्काउंट अकाउंट डेबिट 100, टू सेल्स अकाउंट, दिस इज द कंबाइंड एंट्री 10,000। तो क्या करेंगे, नरेश अकाउंट में डेबिट साइड सामने वाले का नाम लिखेंगे, मगर अमाउंट कौन से लिखेंगे ये नहीं, नरेश की जो कॉरेस्पॉन्डिंग अमाउंट है वही हमको लिखनी है वहां पे। 9,900 इज रिकॉर्डेड कंपल्सरी, राइट। अमाउंट की कॉलम है देखो, इन दिस कॉलम द अमाउंट विच इज शोन इन द जर्नल ऑफ सब्सिडियरी बुक्स फॉर अ ट्रांजेक्शन, द सेम अमाउंट इज टू बी रिटर्न। दिस ट्रांजेक्शन की जो भी एंट्री है, जो भी अमाउंट है, वो अमाउंट यहाँ पे लिखनी है, नहीं कि ये अमाउंट, सामने वाले का नाम लिखना है, सामने वाले की अमाउंट नहीं लिखनी है, अमाउंट तो जो ट्रांजेक्शन हुआ है उसकी ही लिखनी है, राइट। ओके, नाउ सी दैट दिस इज द स्पेसिमेन ऑफ एन अकाउंट। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज मीनिंग ऑफ पोस्टिंग, पोस्टिंग कैसे करेंगे। सो पहले फिर से 1 मिनट आई एम गिव यू हियर, प्लीज रीड दैट ऑल 1 to 4 points थियरी है, बीच बीच में ब्रेक लेते लेते हम करेंगे, क्योंकि अगर थ्रू आउट करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो 2 मिनट में आपको फिर से रीडिंग का दे रहा हूं, रीड, देन वी विल डिस्कस अबाउट द नेक्स्ट टॉपिक, मीनिंग ऑफ पोस्टिंग करेंगे हम बाद में। I hope you read that first 4 point. Now we will discuss meaning of posting, 5th point. From the journal of subsidiary books of a process of recording as per the rules of accounting. मैंने बोला rules accounting के follow करने हैं. What is the rules? अगर ये account debit हुआ है तो debit side सामने वाले का नाम. That is the rules of accounting. Nothing else. Posting करने के लिए हमारे पास एक ही rule है. जो भी अकाउंट्स, जो भी जर्नल एंट्री दी हुई है या फिर जो भी पोस्टिंग हुआ है सब्सिडियरी बुक्स में से, तो वहां पे से यहाँ पे अकाउंट में डालने के लिए क्या करना है, सामने वाले का नाम लिखना है, नथिंग एल्स। ओके, सो एज पर द रूल ऑफ द अकाउंटिंग, रूल्स ऑफ अकाउंटिंग, आइदर ऑन डेबिट और क्रेडिट साइड ऑफ द अफेक्टेड अकाउंट इज नोन एज पोस्टिंग। वी आर राइटिंग ऑन द डेबिट और क्रेडिट साइड, दैट इज कॉल्ड पोस्टिंग। ये जर्नल एंट्री है और इसको हम पोस्टिंग बोले, इसी का पोस्टिंग हमको यहां पे करना है, राइट। ये जर्नल एंट्री जर्नल बुक में लिखेंगे, ये पोस्टिंग है जो अकाउंट है वो लेजर बुक में लिखेंगे, राइट। दिस इज टू सेपरेट बुक्स, राइट। ओके, नाउ यूटिलिटी एंड और एडवांटेजेस ऑफ द लेजर, सी हियर, दिस इज नॉट एन इंपॉर्टेंट टॉपिक बट वी आर जस्ट रीडिंग एज वेल एज समहाउ in some point I am explaining you, but this is not an important topic, so you just have to read that, and I am just reading that also. Utility of or advantages of ledger. Purpose of accounting is not only limited to recording of monetary receipts and payments. Account में हमको हमारा purpose क्या है, हमको सिर्फ पैसे लेने या देने नहीं है, दो ही नहीं करना है, हमको ये भी करना है कैसे transaction करेंगे, उसमें से कैसे profit होगा और उस profit को हम अच्छी तरह से निभाए वो कैसे होगा वो देखना है। बेस्ड ऑन द अकाउंट ओनली अ ट्रेडर कैन हैव एन आइडिया रिगार्डिंग द फाइनेंशियल पोजीशन एज वेल एज द प्रॉफिट और लॉस ऑफ द बिजनेस। सी, इफ आई एम परचेजिंग द गुड्स एट ₹5 एंड आई एम सेलिंग द गुड्स एट ₹7, व्हाट मींस ऑफ दैट, मैंने ₹5 में गुड्स परचेज किया है और ₹7 में वो मैं बेच रहा हूं, तो ₹2 का मेरे को प्रॉफिट हो रहा है, दैट मींस आई एम मेकिंग अ प्रॉफिट। यस नो, here the different types of expenses are also there, wages लगेंगे उसमें, electricity bill लगेगा, shop rent है अगर rent पर तो shop rent लगेगा, कोई अगर हम employee रखते हैं तो उसकी salary लगेगी,
all types of different expenses are there, right? So वो expenses उसमें हमने consider नहीं किए, हमने तो क्या देखा है 5 rupees में purchase किया और 7 rupees में हम sell कर रहे हैं और 1000 quantity हम sell कर रहे हैं, ये मतलब 2 rupees per piece, that is 2000 is our net profit. No, it's not a profit. यहाँ पे हमने expense को calculate नहीं किया है, तो सिर्फ पैसे लेने या पैसे देने से कोई प्रॉफिट लॉस नहीं हो जाएगा या फिर कोई ट्रांजेक्शन या फिर कोई बिजनेस नहीं हो जाएगा. अगर मैं इतने में बेच रहा हूं और इतने में खरीद रहा हूं तो ये ट्रांजेक्शन नहीं है, ये सिर्फ बिजनेस नहीं है. ट्रेडर को सब कुछ और भी देखना पड़ेगा, राइट? उसका एक्चुअल प्रॉफिट क्या है, ये सभी एक्सपेंसेस जो मैंने एक्स्ट्रा बताए वो सभी एक्सपेंसेस वो प्रॉफिट में से ही लेस करने हैं. वो प्रॉफिट में से वो सभी एक्सपेंसेस लेस करके जितने भी अमाउंट नेट उसके खुद के लिए बचे, दैट इज द प्रॉफिट. तो हमको एक्चुअल प्रॉफिट कितना हुआ वो हमको फाइंड आउट करना है और मार्केट में हमारी पोजीशन कैसी है वो भी हमको फाइंड आउट करना है. दोनों फाइंड आउट करने के लिए हमको पहले ये अकाउंट्स बनाना पड़ेगा, उसमें से बैलेंस फाइंड आउट करनी पड़ेगी. बैलेंस फाइंड आउट करने के बाद हमको उसको ट्रायल बैलेंस में डालना पड़ेगा और ट्रायल बैलेंस के बाद हमको उसको ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट में डालना पड़ेगा. फ्रॉम ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस वी फाइंडिंग आउट द एक्चुअल प्रॉफिट और लॉस ऑफ द ईयर. करंट ईयर का हमारा बिजनेस का कितना प्रॉफिट और लॉस हुआ वो हम प्रॉफिट लॉस में से देखेंगे और फ्रॉम द बैलेंस शीट आफ्टर सी ऑल द टेम्पररी अकाउंट. आई टोल्ड यू इन लास्ट चैप्टर ऑल द टेम्पररी अकाउंट इज ट्रांसफर्ड टू ट्रेडिंग प्रॉफिट और लॉस अकाउंट, राइट? एंड ऑल द परमानेंट अकाउंट इज ट्रांसफर्ड टू बैलेंस शीट. सो अगर हम ट्रेडिंग नॉमिनल अकाउंट और नॉमिनल और टेम्पररी अकाउंट हम ट्रांसफर कर रहे हैं प्रॉफिट लॉस में ट्रेडिंग अकाउंट में, तो वहां से हमको बिजनेस का कितना प्रॉफिट लॉस हुआ वो मिलेगा और जो परमानेंट अकाउंट है वो हम ट्रांसफर कर रहे हैं बैलेंस शीट में, तो बैलेंस शीट से हमको बिजनेस की मार्केट में कौन सी पोजीशन है वो पता चलेगा, ठीक है? सबके लिए क्या चाहिए, सबके लिए पहले जर्नल एंट्री चाहिए, पहले ट्रांजेक्शन चाहिए, ट्रांजेक्शन के बाद जर्नल एंट्री चाहिए, जर्नल एंट्री का पोस्टिंग चाहिए, पोस्टिंग के बाद उसकी बैलेंस फाइंड आउट करनी है. जो हमने कैश बुक में लास्ट में क्लोजिंग बैलेंस फाइंड की थी ना, वही क्लोजिंग बैलेंस फाइंड आउट होनी चाहिए. वो क्लोजिंग बैलेंस के हिसाब से हम बाकी का जो ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट करना है वो कर पाएंगे, ठीक है? सो यूटिलिटी और एडवांटेजेस ऑफ द लेजर इन दैट केस थर्ड लाइन ऑन द बेसिस ऑफ द समरी ऑफ अकाउंट्स प्रॉपर डिसीजन रिगार्डिंग बिजनेस पॉलिसी कैन बी टेकन. नेसेसरी एंड यूजफुल इंफॉर्मेशन ऑफ अ ट्रेडर एज वेल एज डिफरेंट समरीज कैन बी इजीली एंड क्विकली ऑब्टेन्ड फ्रॉम द लेजर. लेजर में से हमको क्या मिलेगा, लेजर में से हमको किसके साथ कितने ट्रांजेक्शन किए वो एक जगह पे मिल जाएगा. पूरे साल में हमने नरेश के साथ जो ट्रांजेक्शन 12 ट्रांजेक्शन किए, से फॉर एग्जांपल अगर 12 ट्रांजेक्शन किए, अगर वो फर्स्ट ट्रांजेक्शन हुआ था कब, तो 1 अप्रैल को, दूसरा ट्रांजेक्शन 7 मई को, तीसरा ट्रांजेक्शन डायरेक्टली 18 जुलाई को, चौथा ट्रांजेक्शन अगस्त में 2 ट्रांजेक्शन हुए थे, 5 अगस्त और 15 अगस्त, ठीक? मतलब वॉट, हमने अगर एक पार्टी के साथ जितने भी ट्रांजेक्शन किए हैं ड्यूरिंग द ईयर वो हमको एक जगह पे सभी मिल जाएंगे कि इसके साथ इतना इतना ट्रांजेक्शन हुआ है, मतलब हमको हमने इसको इतना इतना सेल किया है और उसमें से उसने हमको इतना इतना पेमेंट किया है, तो अभी कितना पेमेंट लेना बाकी है पार्टी के पास. डेटर हैज अ बैलेंस. सी नरेश इज माई डेटर नाउ. नरेश को हमने सेल किया है, मतलब नरेश हमारा डेटर है, राइट? अगर वो हमको पेमेंट कर रहा है तो पेमेंट हम यहाँ पे लिखेंगे, राइट? और पेमेंट लिखते लिखते जो भी बैलेंस यहाँ पे आएगी, व्हाट मींस ऑफ दैट हियर, दैट इज पेंडिंग अमाउंट आई हैव टू रिसीव फ्रॉम नरेश. हमको नरेश के पास से एट द एंड ऑफ द ईयर कितने अमाउंट लेने बाकी है, कितना रुपया लेना बाकी है, हमने जितना भी सेल किया है यहाँ पे आएगा, उसने जितना भी पेमेंट किया है यहाँ पे आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, डिफरेंस आएगा और डिफरेंट दैट इज बैलेंस. एंड वो बैलेंस के हिसाब से हम फिक्स करेंगे कि हमारे उसके पास कितने पैसे हमको उसके पास से लेने हैं, राइट? सो हियर दैट इज पॉइंट. सम समरीज ऑफ डिफरेंट अकाउंट्स इज एंड द डिसीजन. अगर हमको उसने पैसे नहीं दिए, 2-3 ट्रांजेक्शन हो गए मगर वहां पे पैसे नहीं आए, तो हमको उस पर डिसीजन लेना है कि नहीं, चलो अभी उसको पेमेंट, अभी उसको सेल नहीं करना है, अभी क्या करना है, पहले कलेक्शन करना है उसके पास से जो भी अमाउंट पास्ट सेलिंग्स हो गया है, उसके पहले कलेक्शन कर लो, बाद में उसको सेल करेंगे. अगर ऐसे ट्रांजेक्शन डिफरेंट मंथ्स में होंगे तो डिफरेंट पर्सन हमको याद नहीं होंगे,
कितने ट्रांजेक्शन हुए, कितने कहां पे, किसके कितना लेना, कितना बाकी है, कोई याद नहीं रहेगा, तो उसके लिए हमको ये पोस्टिंग चाहिए। सो जो इंपॉर्टेंट डिसीजन ऑफ द बिजनेस अगर हमको लेने हैं तो वो लेजर पोस्टिंग में से हम ले सकते हैं। Thus, fulfillment of the main objects of the accounting is possible with the help of the ledger only. अगर ledger नहीं ऐसी transactions हम लिखते ही जाएंगे, journal entry में जितने भी transactions हुए हैं लिखते ही जाएंगे। मतलब after 6 months, after 1 year, I forget that which transactions at which point. So for that we have to make a summary. For that and that summary is called a ledger. Ledger posting करना है। नरेश के साथ साल में जितने भी ट्रांजेक्शन हुए सभी यहाँ पे लिख दो और उस पर डिसीजन लो, अभी उसको सेल करना है कि नहीं करना है, उसके पास से कितने पैसे कलेक्ट करने हैं, वो सभी डिसीजन हम ले सकेंगे ऑन द बेसिस ऑफ ओनली लेजर पोस्टिंग। लेजर अकाउंट हम बताएंगे तो ही हमको पता चलेगा कि कितना क्या किसके पास से बाकी है या फिर कितना किसको देना है। ऐसा भी हो सकता है कि हमको किसी को देना बाकी है, हम भूल गए तो देना बाकी है तो वो हमको सप्लाई करना बंद कर देगा। क्यों? क्योंकि हमने पैसे नहीं दिए। तो वो भी जो भी इंपॉर्टेंट डिसीजन है बिजनेस के लिए वो सब हम कहां से ले सकते हैं? कंपलसरी ऑन द बेसिस ऑफ द लेजर, नथिंग एल्स, राइट। नेक्स्ट, फ्रॉम द जर्नल अ ट्रेडर गेट्स इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द ओरिजिनल ट्रांजेक्शन एंड द बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ द बिजनेस। यस, देयरफॉर अ जर्नल बुक इज नोन एज ओरिजिनल बुक। दिस बुक इज नोन एज ओरिजिनल बुक। दिस अंडरलाइन दैट पर्टिकुलर बिकॉज this is your MCQ or one line question answer. Journal book is known as original book or the primary book. Thus two names is given to journal book. Whenever all the transactions is recorded or whenever all the journal entries is recorded, it is called a original book or primary book. Okay, why? From the ledger, information regarding the financial position and profit and loss of the business can be obtained. From the viewpoint of the utility of the ledger, it is known as main book or principal book. See, it's a original book or primary book, and this one ledger is what? It's a main book or principal book, right? If main book is not there, then we cannot get any decision, we cannot take any decisions for our business. So that's why main book or principal book is important. But if the journal book, or you can say original book and primary book, is not there, then we cannot prepare this main book also. तो हमको ये main book prepare करने के लिए भी original और primary book तो चाहिए, मतलब दोनों चाहिए। मगर उसका नाम दिया हुआ है उसकी uses के हिसाब से, जो ओरिजिनल बुक है, जो प्राइमरी बुक है, उसके बिना कुछ नहीं हो सकता, वो उसका नाम दिया हमने ओरिजिनल बुक, जर्नल बुक, राइट। और जर्नल बुक का कहां पे हम रिकॉर्डिंग करेंगे? लेजर में। तो लेजर का क्या नाम दे दिया उसको उन लोगों ने? मेन बुक या फिर प्रिंसिपल बुक। अगर मेन बुक नहीं है तो भी हम कोई डिसीजन नहीं ले सकते, राइट। सो ये आर द मेन बुक और प्रिंसिपल बुक ऑफ द अकाउंट्स। दिस इज द नेम्स ऑफ द जर्नल बुक एज वेल एज लेजर बुक। Ledger become useful to get the information, following information. First, capital ratio. See, the information you just have to read. I am not explaining you here all these uses because it is not much useful. It is just for knowledge. That's why. Please read that. I am giving you here 2 to 3 minutes for that. Please read that. Ledger become useful to get the following information. Just read only. It is not most important topic. Utility is important, but the advantages of ledger here, usefulness of the ledger is not much more important. So please read that just only. In this topic, from the topic number 6, we just have to know about the second name of journal book. That is what? Original book or a primary book, and the second name of a ledger book, that is main book or a principal book. Okay, and yes, therefore last line of first paragraph, therefore ledger is known as kings of the books. That is also
all the books Kings is which one? Ledger book. So just read that 6.6 information, useful information or following information, that is one, capital ratio, then for assets, receivable and payables, for expense and incomes, we already discussed about that. What is capital ratio means what? What is capital employed or invested into the business and what is now profit on the basis of that? See, ये आपको क्या बता रहा है कि भाई अगर हमको 10 लाख रुपीस का बिजनेस हमने स्टार्ट किया है और 10 लाख रुपीस का बिजनेस स्टार्ट करने के बाद हमारा प्रॉफिट ऑफ एट द एंड ऑफ द ईयर 10,000 भी नहीं है, 10 लाख पर 10,000 का प्रॉफिट हो रहा है, दैट मींस ओनली 1% इज कैपिटल रेशियो. कैपिटल रेशियो 1% मींस व्हाट? हमने 10 लाख अगर बैंक में भी अगर एफडी पर रख दिए होते तो हमको कुछ नहीं करना पड़ता, मगर अभी यहां पे 5% का रेट है. So 10 lakh into 5%, find out the answer. What is 10 lakh into 5%? 50,000 rupees. Yes? So 50,000 aise bhi mil jate. Agar hum business nahi karte, transaction nahi karte, purchase nahi, sale nahi, kuch bhi transaction nahi karte, phir bhi 10 lakh rupees agar humne bank mein rakh diye aur 5% uska interest wahan pe mil raha hai, to 50,000 to waise bhi mil rahe hain. To humko business karne ka kya fayda? तो बिजनेस करने के लिए हमको मिनिमम 15% रिटर्न अगर मिल रहा है तो ही हमको बिजनेस करना है. दैट मींस व्हाट? इफ आई एम इन्वेस्टिंग 10 लाख रुपीस इनटू माय बिजनेस, देन आई वांट मिनिमम रिटर्न ऑफ 15%, दैट इज 1,50,000 फ्रॉम माय बिजनेस एज अ नेट प्रॉफिट. सभी एक्सपेंसेस बात कैंसिल करने, मतलब डिडक्ट करने के बाद जो नेट प्रॉफिट मेरे लिए जो बचेगा, मतलब जो हमारे बिजनेस के लिए ऑनर को जो भी प्रॉफिट जो बचेगा, वो प्रॉफिट इज द नेट प्रॉफिट एंड दैट शुड बी कंपलसरी 1,50,000 मिनिमम 15% रिटर्न तो मिलना चाहिए. अदरवाइज 5-10% तो बैंक या पोस्ट भी दे रहा है, पोस्ट ऑफिस भी दे रहा है, राइट? सो अगर हम कुछ नहीं करेंगे तो भी वहां पे इतने पैसे तो मिल जाएंगे. मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया है बिजनेस में, उसका रिटर्न, उसका रिवॉर्ड इतना मिलना चाहिए. That is called a capital ratio. यहाँ पे से हमको ये सब calculation करने का ये सही balance मिलेगी. Balance में से हमने, मैंने दो तीन बार बोला, balance में से हम trading profit loss बनाएंगे. तो trading profit loss में जो हमको profit मिलेगा, उसके base पर हम decision ले सकते हैं कि हमको ये business करना है कि नहीं करना है. अगर return इतना नहीं है जितना हमने invest किया है उसके हिसाब से return नहीं है, तो हमको ये business नहीं करना है. ये डिसीजन हमको ये कौन देगा? लेजर पोस्टिंग में से मिल जाएगा. फॉर असेट्स, कौन कौन सी असेट लेनी चाहिए, कौन सी नहीं. हमारे बिजनेस में जगह नहीं है और हम 5-6 चेयर लेकर रख दे, चलो भाई चेयर रखो यहाँ पे, ऐसे ही रखो, बस रखनी है. क्यों? तो क्या असेट्स परचेस करनी है? नहीं, वो असेट्स अगर हमको परचेस करनी है तो उसकी यूजफुलनेस चाहिए, ठीक है? और यूजफुलनेस के साथ अमाउंट भी चाहिए. प्रॉफिट है तो ये सब असेट्स इन्वेस्ट कर सकते हो आप, अगर नहीं है तो नहीं इन्वेस्ट कर सकते, राइट? सो असेट्स, रिसीवेबल एंड पेएबल्स, कितने पैसे किससे लेने हैं, कितने पैसे किसको देने हैं, वो भी हम इसके उस पर से ही फाइंड आउट कर सकते हैं. एक्सपेंस और इनकम, कितने साल में कितनी एक्सपेंस हुआ है, साल में कितनी इनकम हुई है, कहां से कौन कौन सी इनकम हुई है, कहां पे कौन कौन से एक्सपेंसेस हुए, एक्सपेंस को कम करना है, इनकम को बढ़ाना है, राइट? दैट इज द मोटिव ऑफ द बिजनेस. एंड अगर वो मोटिव को फुलफिल करना है तो हमको लेजर पोस्टिंग करना पड़ेगा, क्योंकि पूरे साल का जितना भी एक्सपेंस है वो की जगह पे आएगा, पूरे साल की जितनी भी इनकम है वो की जगह पे आएगी, तब हम कोई डिसीजन ले सकते हैं. अगर सेपरेट एंट्री की हुई है तो हम कोई डिसीजन नहीं लेंगे, राइट? नेक्स्ट, इंफॉर्मेशन फॉर परचेज एंड सेल्स, पूरे साल में कितना परचेज किया है, कितना सेल किया है, वो इंफॉर्मेशन भी, परचेज रिटर्न, सेल्स रिटर्न, वो सभी इंफॉर्मेशन हमको कहां से मिलेगी? लेजर पोस्टिंग में से ही मिलेगी, राइट? प्रिपेयर अ ट्रायल बैलेंस. नाउ ट्रायल बैलेंस हमको प्रिपेयर करना है, मैंने बोला था अकाउंटिंग एंट्रीज के बाद, अकाउंटिंग प्रोसेस में मैंने बोला था क्या, पहले आपको बिजनेस ट्रांजेक्शन करना है, ट्रांजेक्शन के बाद जर्नल एंट्री लिखनी है, जर्नल एंट्री के बाद क्या करेंगे हम, लेजर या सब्सिडरी बुक में, पहले सब्सिडरी या जर्नल एंट्री या सब्सिडरी बुक्स, दोनों में से कोई भी एक में भी एंट्री करेंगे, उसके बाद लेजर में पोस्टिंग करेंगे, उसके बाद
बैलेंस फाइंड आउट करेंगे. बैलेंस के बाद हमको प्रिपेयर अ ट्रायल बैलेंस. सिक्स पॉइंट ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करना है. जितनी भी जिसकी भी बैलेंस आई उसको एक जगह पे लिख दो, दैट इज कॉल्ड ट्रायल बैलेंस. वो टैली होना चाहिए, जितने पैसे आए जितने पैसे गए सब टैली हो जाना चाहिए, राइट. वो बोलते हैं ना खाली हाथ आए थे हम खाली हाथ जाएंगे, वही ऐसे ही जितने भी आए उतने ही जाने चाहिए, बस ट्रायल बैलेंस वही बोल रहा है, राइट. सो प्रिपेयर ट्रायल बैलेंस ऑन द बेसिस ऑफ द बैलेंस ऑफ द अकाउंट्स. लेजर पोस्टिंग में जो क्लोजिंग बैलेंस आएगी उसके हिसाब से हमको ट्रायल बैलेंस बनाना है, वो भी हम उसके हिसाब से आगे जाके फाइनल अकाउंट्स बनाना है. टू प्रिपेयर अ फाइनल अकाउंट्स ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस एंड बैलेंस शीट एंड फॉर पॉलिसी मेकिंग डिसीजन. अगर आपका प्रॉफिट लॉस हो गया, अगर आपका बैलेंस शीट टैली हो गई, तो उसके बाद आपको डिसीजन लेना है कि हमको नेक्स्ट ईयर के लिए कौन सी पॉलिसी अप्लाई करनी है. क्यों? क्योंकि अभी इतने इस साल में इतना ट्रेडिंग हुआ, इस साल में इतने प्रॉफिट लॉस हुए, प्रॉफिट लॉस के बाद हमारी मार्केट में पोजीशन बैलेंस शीट में देख सकते हैं कि यहाँ पे है, मगर हमको अगर ये पोजीशन यहाँ से यहाँ ले जानी है, मतलब पोजीशन आगे बढ़ानी है और प्रॉफिट इतना है तो उसको भी प्रॉफिट को इतना भी बढ़ाना है, तो उसके लिए फ्यूचर के लिए नेक्स्ट ईयर के लिए हमारी बिजनेस की पॉलिसी क्या होगी, वो डिसीजंस भी हमको इसके बेसिस पर ही लेने हैं, राइट. एंड द लास्ट पॉइंट टू गेट द स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन. जो स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन है वो भी हमको इसी के हिसाब से मिल जाएगी कि भाई बिजनेस में कौन कौन से उतार चढ़ाव आ रहे हैं, कौन कौन से माइनस पॉइंट है, कौन कौन से प्लस पॉइंट है, वो स्टैटिस्टिकल इंफॉर्मेशन है हमारी. वो इंफॉर्मेशन ऑन द ग्राफ यहाँ पे लेजर की जो बैलेंस आएगी उसके हिसाब से मिल जाएगा, ठीक है. सो हियर लेजर इज मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड दैट इज कॉल्ड, दैट्स व्हाई कॉल इट्स अ मेन बुक और प्रिंसिपल बुक ऑफ द अकाउंट्स, ओके. सो हियर द यूटिलिटी और एडवांटेजेस ऑफ द लेजर इज कंप्लीट. So here 6 point is complete. One is introduction, second one is meaning of the ledger, third one what is an account. See, important point is what? Meaning of ledger is important, that is last paragraph, the definition of ledger, please underline that. Then what is an account, that is also important from this chapter. See which theory is important from this chapter, I am underlining that, I am saying about that, okay. Then specimen, there is no any importance, this is only for your knowledge, right. You don't have to ask about what is the specimen of account, right. That is only here the definition or the meaning of the account, meaning of the ledger posting, all will ask, but specimen will not ask, it is just for your knowledge. Fifth point, meaning of posting, yes, it is your theory question, you have to write down the meaning of the theory question, meaning of the posting, as well as utility or advantages of ledger. In that case only the name, that is king of the books, here the ledger is a king of the books, as well as the name of journal book and the proper book, journal book and the ledger book, second name is also given, that is important. Then the 6-9 information which is given, it is just for your knowledge, okay. So here I am complete 6th topic of this chapter. Then the 7th topic is index of the ledger, form and then forms of the ledger and process of posting. See, the main part of this chapter, that is a practical. See, this one, this chapter is a, not this only, accounts fully is a practical chapter, practical subject, right. But from that, some in some stages some theories are there, some basic knowledge is there, and that will ask in 1-2 marks MCQs, SQ for one liner, and 2 marks short questions. That will ask in 1 or 2 marks, nothing else. Otherwise, all the practical sums will ask. And in this chapter, 9th topic, process of posting, from that we will discuss about the practical questions. Okay. So here, 6th topic is over. Please read these 6 topics 2-3 times in your homework. There is no today any homework. Only you have to read these 6 topics 2-3 times, okay. And also read 7-9 topic up to illustration 1, you have to read all these things, okay. So here I am complete my lecture. So thank you class. Have a nice day.
Bye-bye.